हेलो दोस्तों, मैं मुश्ताक अंसारी मुश्ताक ब्लॉग से देख रहे हैं दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस गाड़ी का काम कराने के लिए लेके आया है। बहुत ज़्यादा गाड़ी चल चुकी है, इसका इंजन ऑयल सब पूरा ख़त्म हो चुका। इसका स्टार्टर का भी कुछ काम निकल गया, इसलिए सेल्फ इसका कुछ का मतलब कुछ नहीं काम कर रहा। इंडिकेटर आगे पीछे का कुछ नहीं, ऑयल मीटर और ये स्टैंड का सिग्नल ये कुछ नहीं काम कर रहा है। अभी ये बॉम्बे ऑटो पार्ट्स सर्विस सेंटर, ये चुरेब, ये जान पहचान की दुकान है मेरे। आप भी लेके आ सकते हैं, बंदा काम बहुत तगड़ा करता है। ये अभी इंजन खोल के रखा है इधर, ये इंजन खोल के रखा है भाई अभी इसको फिटिंग करने के लिए। ये इसका सब पूरे पार्ट्स वार्ट्स हैं। वो सिलेंडर ब्लॉक रखा है उधर। वीडियो में बने रहिए, ये मेरी गाड़ी है दोस्तों, एकदम से बदल गई है पूरा। एक हफ्ता खींच के चली है पूरा। इसका इंजन ऑयल सब सूख चुके हैं पूरा ऑलरेडी। इस गाड़ी का सेल्फ कुछ नहीं काम कर रहा है, इंडिकेटर फ्रंट बैक का कुछ भी नहीं काम कर रहा है। ये ऑयल मीटर भी कुछ नहीं बता रहा है, स्टैंड सिग्नल भी कुछ नहीं दे रहा है। दिखाता अभी बंदा खोलता तभी। दोस्तों ये मेरी गाड़ी खुल रही है अभी। ये मैकेनिक साहब, ये पहचान के बंदे हैं मेरे। काम भी बहुत मस्त होता है, जो आपको बोलना बोलिए। काम भाई एक नंबर होता, काम में कोई शिकायत नहीं आएगी। और ये आपका जो एड्रेस है वो बता दीजिए। बॉम्बे ऑटो गैरेज। हाँ, ये कहाँ पे पड़ता है? चुरेम स्टेशन, बिलावा बाजार। हाँ, ये जो इसके आजू बाजू बता दीजिए, दीजिए के फैशन बिल्डिंग वाले। ठीक है भाई, आप लोग आइए, काम कराइए, उसके बाद फिर बोलिए। काम भाई का एक नंबर का काम है भाई का। इधर आइए, कोई टेंशन नहीं, आप चुपचाप यहाँ बैठ जाइए, आपका पूरा काम एकदम टकाटक करके दे देंगे। मैं भाई 20 किलोमीटर से दूर आता हूँ गाड़ी लेके यहाँ। ये देखिए अभी ये मेरी गाड़ी अभी भाई साहब खोल रहे हैं। ये सब पूरा खोल के पूरा टकाटक करेंगे। वीडियो में बने रहिए, फुल दिखाता आपको। ये गाड़ी की सर्विस भाई साहब खुद से करते हैं। ये भी नहीं कि कोई और बंदा रखा है 2 दिन 4 दिन वाला, उसको बोल दिया भाई तू काम कर, वो वाला काम नहीं है इधर। आइए एक बार भाई को चांस मौका दीजिए भाई, उसके बाद फिर देखिए काम। ये बिलावा पे आइए आप, यहीं पे पता कर लीजिए, बॉम्बे ऑटो गैरेज करके दिखा देता हम अभी इनका पूरा बायोडाटा। ये खुद करते हैं पूरा। हाँ, वो मैं दिखा देगा अभी सब कुछ। दोस्तों मैं 20 किलोमीटर दूर से चल के आता है इधर गाड़ी का काम कराने के लिए, जो कि मेरे इधर भी बहुत सारे शॉप हैं, बहुत दुकानें हैं मेरे इधर, लेकिन मैं उनके यहाँ नहीं रखता। इसलिए गाड़ी है भाई, गाड़ी का काम एकदम टकाटक होना चाहिए। आप भी आइए एक बार, भाई को चांस दीजिए, उसके बाद देखिए गाड़ी का काम। ठीक है, और ये आपके पास स्टेपलर नहीं रखे हैं? हाँ, तो वो उसको थोड़ा पंचिंग कर देना तो चलिए। ये भाई देखिए, एयर फिल्टर बाहर कर दिए, वो ऊपर का चैन कवर का जो आता है ना, ऊपर का बॉडी, अभी ये इसका चैन कवर बोल रहे। दोस्तों आप लोग एक बार भाई को चांस दीजिए ज़रूर आप लोग, उसके बाद फिर बात करिए, फिर उसके बाद आप लोग कमेंट करना ज़रूर वीडियो में। काम दोस्तों बहुत साफ है इनका। वो सब पूरा दिखाया अभी। हाँ, दिखा दिया वो ऑलरेडी पहले ही सब कुछ। दोस्तों भाई साहब का काम इतना तगड़ा है ना कि मॉर्निंग में आते हैं, शाम तक पूरा हमेशा ही काम। ये चैन कवर और आ गया बाहर। दोस्तों ये शादी वादी में ना बहुत चला दिया इसको मैं, इस गाड़ी को, इसीलिए बहुत सब काम निकल गए। वो भी नहीं, अकेले भी नहीं है, 3-4 बंदे हैं। 2 बंदे आज प्रेजेंट टाइम में हैं, 2-3 अभी छुट्टी पे हैं शायद।
काम बहुत तगड़ा रहता है इनका। वीडियो में बने रहिए, फुल दिखाएगा आप लोग को भाई का काम कैसा होता है। और एक बार इनको आप लोग ज़रूर चांस दीजिए, उसके बाद देखिए गाड़ी का काम। हाँ हेलो। दोस्तों सीट उठ उखड़वा दिया पूरा A to Z फुल काम करने वाले हैं। ये इसका फिल्टर है, निकाल दिया बाहर, डस्ट लगे पड़े हैं सब। अभी इसको थोड़ा क्लीन करेंगे। और अगर आप लोग को सेकंड हैंड गाड़ी भी चाहिए ना, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एक गाड़ी इनके पास है प्रेजेंट, देख ले रहे हैं कौन लगेगा ना। इनके पास एक गाड़ी है प्रेजेंट टाइम में, डिलक्स न्यू गाड़ी है, अभी एजेंसी की खींची हुई गाड़ी है। दोस्तों आपको चाहिए तो आप आ सकते हैं इधर बॉम्बे ऑटो गैरेज, बिलावा ब्रिज के थोड़ा सा सामने, ब्रिज के नीचे थोड़ा। तो देखिए दोस्तों कितना कचरा भरा पड़ा है। अपना लगा लीजिए ना, बैटरी वाला लगा। देखिए मेरी गाड़ी हो चुकी है ऑलरेडी पूरा ओपन। और ये बैटरी इसकी ठीक थी अभी, हाँ अच्छा खासा चलावत रहो, हाँ बढ़िया चलत रहे। ये इसका पूरा दोस्तों मैं इसी चीज़ को लेकर बहुत परेशान था। ये भाई का टैलेंट आप लोग देखा ना, फटाक से 2 मिनट में खोले और ओके कर दिए इसको। ये इंडिकेटर सब कुछ पूरा दिखाता हूँ, वीडियो में फुल बने रहिए आप लोग। हाँ इधर किधर से आवाज़ आता है, हाँ इसका बड़बड़ करके। ये इसके नीचे वो कुछ पैकिंग वैकिंग लगा थी, क्या कहूँ। हाँ दोस्तों आप लोग भाई को एक बार चांस दीजिए, उसके बाद देखिए। दोस्तों 30 साल का एक्सपीरियंस है। ओके 30 साल का एक्सपीरियंस है इनका गाड़ी बनाने का। भाई 2-4-10 साल की बात, उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, कम से कम 30 साल का एक्सपीरियंस है इनको गाड़ी की। ये बचपन से ही काम कर रहे हैं इसी का। ये पूरी गाड़ी वो इंडिकेटर और वो सब कुछ नहीं बता रहा था, अभी उसका उधर से कनेक्शन किए, फटाक से सब कुछ बताने लगा। और अभी ये सामने का शो इसको खुलवा रहा हूँ, और 2 भाई काम कर रहे हैं उधर। बिलावा ब्रिज के थोड़ा सा पश्चिम साइड आएंगे आप ना, बॉम्बे ऑटो गैरेज करके इनका शॉप का नाम है। इधर यहीं पे भाई साहब हमेशा मिलते हैं, हमेशा मिलेंगे आप लोग को, टेंशन नहीं है। पूरा A to Z टकाटक अभी सामने का शो इसका खुलवा दिया। ये वायरिंग का कुछ प्रॉब्लम था, इसको खुलवा कर चेक करा रहा हूँ क्या प्रॉब्लम है। देख रहे हैं पूरी मेरी गाड़ी हो गई ओपन। वो भाई साहब आके पीछे का टायर और पूरा एकदम कर रहे हैं क्लीन। इधर एक भाई साहब हैं, पूरा छोटा गेयर जो आता है ना, वो उसको क्लीन कर रहे हैं। ये गाड़ी का आगे का सुपर स्प्लेंडर दोस्तों हुलिया चेंज हो गई पूरी इसके। देख रहे हैं कितना डस्ट भरे पड़े हैं। दोस्तों पूरा गाड़ी हो गई है मेरी ओपन। ये है भाई साहब का एड्रेस, बॉम्बे ऑटो पार्ट्स एवं सर्विस सेंटर, ये चुरेब चौराहा, संत कबीर नगर। ये इनका है कॉन्टेक्ट नंबर। इनके पास दोस्तों सेकंड हैंड गाड़ी भी रहती है। ये जो गाड़ी दिखा रहा हूँ अभी,
ये जो सामने की दिख रही है ना, यही गाड़ी इनके पास सेलिंग के लिए है, एचएफ डिलक्स करके। एचएफ डिलक्स करके है, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये इनका पूरा एड्रेस, आप आइए कांटेक्ट करके आ सकते हैं। और ये सब पूरा इंजन खोल रखा था, मेरी गाड़ी थी, मेरे को कहीं जाना था, इमरजेंसी था, इसलिए अभी ये सब बाद में करेंगे थोड़ा। तो पूरा खोल खाल के रखे हैं, ये सब पूरा क्लीन करके अभी देख रहे हैं, पूरा A to Z ओके कर रहे हैं भाई, मस्त है दोस्तों। काम इनका बहुत तगड़ा है दोस्तों। मैं कम से कम 25 किलोमीटर से दूर से चल के आया है, और जो कि उस साइड पे बहुत सारी शॉप है। भाई का काम है स्टैंडर्ड, इसलिए आया है इधर। और आप भी एक बार चांस दीजिए और उसके बाद काम कराइए, उसके बाद फिर आप कमेंट करिए। आप एक नंबर का फर्स्ट क्लास का काम कराइए आप। ये पीछे का गेयर है, ये अभी देख रहे हैं पूरा ये ग्रीसिंग कर रहे हैं फुल। ये पीछे का टायर है दोस्तों। आपको कुछ नहीं बोलना पड़ेगा, कुछ नहीं, आपको कुछ बोलना ही नहीं है। बस जो काम है उतना ही आप आके यहाँ पे बोल दीजिए, बाकी A to Z पूरा काम करके। और दोस्तों इतना भाई साहब का इतना एक्सपीरियंस हो गया है ना कि गाड़ी एक बार चलाएंगे ना, उसके बाद फिर बता देंगे क्या क्या दिक्कत है। मैं इसलिए आप लोग को बोलता हूँ एक बार आइए और गाड़ी का काम यहाँ से एक बार करवा के लेके जाइए, उसके बाद देखिए। और ये भी नहीं कि कोई हाई फाई वाला वो भी सिस्टम नहीं कि भाई काम अच्छा किया बहुत हाई फाई रेट, वो भी नहीं। हाँ, मस्त रेट में बेस्ट क्वालिटी काम देख रहे हैं। अभी मैं इनसे दुकान का पूरा एड्रेस लेगा। और दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें दोस्तों। हाँ, ये देख रहे हैं, ये ब्रेक पूरा हो रहा है एक नंबर क्लीन। ब्रेक का बेल्ट जो लगता है अंदर वही। आराम से बात कर सकते हैं, कुछ दिक्कत नहीं है। एक दो गाड़ी तो इनके पास ऑल टाइम पड़ी रहती है सेकंड हैंड में। हाँ, अभी समय बता रहे हैं कि 3-4 गाड़ी है, ठीक है। तो नंबर है जो इनका, उस पर आप इनसे बात कर सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर चाहिए तो आप बात करके लेके जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देख रहे हैं ये दोस्तों गाड़ी का काम खुद से करते हैं, ये नहीं 2-4 दिन का बंदा आया उसको कुछ नहीं, ये खुद काम करके देंगे दोस्तों आप लोग को। इसीलिए इनका काम बहुत सक्सेस है। देख रहे हैं एक नंबर का पूरा फिनिशिंग। और आप लोग से रिक्वेस्ट करता है मैं कि एक बार भाई साहब को चांस दीजिए। गाड़ी कितने भी भंगार हो, आप इनसे कांटेक्ट करके बात कर सकते हैं। हाँ, वो सब बताएंगे। देख रहे हैं ग्रीसिंग भी तगड़ी है। क्लियर है दोस्तों, मोबिल ऑलरेडी पड़ चुका है। ये एक्टिव का है, कैस्ट्रॉल का एक्टिव बेस्ट क्वालिटी है। तो मोबिल पड़ चुका है मेरे इंजन में, गाड़ी नहीं। दोस्तों ये आगे का शो हो गया कंप्लीट मेरा। ठीक है, सामने वाली पहिया खोल चुके हैं ऑलरेडी, और वो उसको थोड़ा क्लीन कर रहे हैं। अभी एकदम क्लीन करके पूरा टकाटक कर देंगे।
इसका ब्रेक सोल है। अरे दूसरा गया बाबू, एक रात ए लाला, चांस दीजिए, काम कराइए। एक बार चांस दीजिए, उसके बाद काम कराइए, उसके बाद आपको मालूम हो जाएगा। दोस्तों आप लोग आइए, एक बार भाई साहब को चांस जरूर दीजिए आप लोग। इंजन बांधेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे। हाँ, और वो सब इनके पास वो जो पीछे दिखाया था ना आप लोग को, एक इंजन पड़ा था, वो उसको पूरा खोल के रखे हैं। अभी बांधेंगे, अगर टाइम मिलता है तो उसका भी वीडियो बनाता आप लोग को दिखाता है। दोस्तों काम अच्छा है, मस्त काम है। आइए, ग्रीसिंग हो गई लगभग कंप्लीट। इधर का भी हो गया पूरा टकाटक। दोस्तों देख लीजिए, ऐसा ही काम होता है यहाँ पे। वो नहीं कि बस खोला ऐसा ही बांध दिया, वो वाला सिस्टम नहीं है दोस्तों। एक नंबर का फुल काम करते हैं। वो पूरा A to Z पूरा क्लीन करके, साफ करके, उसके बाद ही बांधते हैं पहिया। उसको साफ करके ग्रीसिंग करके उसके बाद ही जो भी है इसका अंदर का पार्ट्स क्या बोलते हैं, जो भी है, एक सोल आया फिट हुआ। दोस्तों हो गया कंप्लीट। ब्रेक को चेक कर रहे हैं थोड़ा। बस ये आगे का हो गया मेरा टायर कंप्लीट। ये थोड़ा इसका प्लग का काम था थोड़ा, वो भी हो गया लगभग कंप्लीट। अभी गाड़ी ट्रायल पे जाएगी तो आप लोग को दिखाता हूँ मैं। दोस्तों गाड़ी मेरी हो गई ये पूरा A to Z कंप्लीट। जो इसमें कराना था, जो भी सर्विस था, हो गई। अभी मिस्त्री लेके जा रहे हैं इसको ट्रायल पे, और बस इतना ही था। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। दोस्तों बढ़िया पिकअप उकअप तो सब कुछ मस्त कर दीजिए, देख रहे हैं ना आप लोग। दोस्तों आप लोग भी आइए, भाई को थोड़ा एक बार चांस तो दीजिए। मस्त गाड़ी आ गई, ट्रायल हो गए। क्या हाल चाल है गाड़ी का मिस्त्री? ओके है ना? बोलना चाहते हैं कुछ, आप कहना चाहते हैं तो बोल सकते हैं आप। एक बार चांस दीजिए। हाँ भाई साहब आइए, गाड़ी सर्विसिंग कराइए, अच्छे से अच्छे सर्विसिंग होगी। चलो, और लेबर चार्ज भी हिसाब से लिया जाएगा। इंजन में कोई फोल्डिंग या कोई भी दिक्कत हो, सबके लिए एकदम रेडी। ओके, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल दोस्तों।